तो काफी बार जब बहुत अखेले पढ़ जाते हैं अपने स्टूडियो में, तो आप थोड़ा बैठ जाएंगे, मुझा ऐसे लग रहा है कि लोग कुछ तितर बितर हो गए मैं आगे बढ़ाओ अपनी स्टूरी चोटी सी तो जब हम ये चार गंडे बात करते हैं और स्टूडियो में अकसर अकेले हो जाते हैं आप कभी हमारी स्टूडियो के मुलागा अपने आएं, सर आप भी तो आपको दिखाएंगे हर आरजे के पास एक होटकी करके बॉक्स होता है अब किसी भी आरजे को बूछ लीजेगा जिसमें आप पीछे जो भी म्यूजिक सुनते हैं, बैगराण्ड म्यूजिक सुनते हैं, कुछ SFX सुनते हैं किसी के इंटर्व्यू का ओडियो सुनते हैं, एनी ओडियो क्लिप वो हम रखते हैं उसके साथ साथ कभी-कभी चार घंटे अकेले बैठे-बैठा ऐसा लगेगी कि यार किसी से बात करने का मन कर रहा है या खुद की पसंद का कोई गाना सुनने का मन कर रहा है तो उसमें हम कुछ हमारी पसंद के भी गाने रखते हैं जो आप बहर सुनते हैं उससे थोड़े अलग है अगर आप आएंगे मेरे स्टूडियो में तो आरती नाम का एक मेरा होट की बनावा है मेरे नाम से उसमें से आधे गाने सर आपके हैं हरो सुभा स्टूडियो में अकेले तनहा जब हम पूरे शहर से बात करते हैं आपके गाने सहारा भी बनते हैं मनोरंजन भी बनते हैं और अधिक दिन की अच्छी शुरुवात भी बनते हैं I'll not take much time हम एक ऐसे जनाब को बुलाने वाले हैं जो खुदा को शिकायत करते हैं अगर किसी लड़की की तारीफ करते हैं तो बोलते हैं कि आज दिन चड़िया तेरे रंग वरगा तारा रंग जे हो तारो जे हो वान शे हो दिवस आजे उगियो शे आपने इमने आज गीतना शब्दो शे आने प्रेम मा पड़ी जाए तो एम की के मैं रंग शर्बतो का और तो मीठे घंट का पाने कोई छोकरी नो वरणन करें तो कहशे के मीठे पान दी की लौरी लठा सूट दाला हुआरी फटे मार दी की लौरी जे दमगीत सामणी उचे जुगनी मेल मेल के पूद फांद के चाक चकरने जावे यहने बोला में स्टेज पर इर्शाद कामिल इमने स्टेज पर आवाने विननती करुचु सब प्लीज वलकॉम बहुत ही जबर्दस तालियों के साथ गुंचती हुई तालियों के साथ प्लीज वलकॉम अ वरी लवली पोई इर्शाद कामिल वो वाने वाने हुग्स इस अनौनर तो बेखे यह उप्सेज दिए अटेज विए इसेज़ बहुत शुक्रिया दोस्तो आपका साहे साथ की मुझे एक दो लाइने याद आ रही है कि मुझको इतनी महबद ना दो दोस्तो सूच लो दोस्तो मुझको इतनी महबद ना दो दोस्तो सूच लो दोस्तो इसकदर प्यार कैसे संभालूंगा मैं मैं तो कुछ भी नहीं तो साहिर साथ की ये लाइने इस शाम की शुरुवात के लिए और आपका प्यार आपकी महबबद आपका खुलूस आपको यकीन दिलाता हूँ आज जो भी कहूंगा वो मेरी बात नहीं होगी वो आप सब की बात होगी और इस शाम की शुरुवात जिसे एक अपने किसम का एक बैंड पोईट्री बैंड है ये पोईट्री को कविता को इस तरह से बहुत कम लोग या शायद कोई भी नहीं या शायद अकेले हम लोग आप लोगों के सामने लेके आते हैं उसके लिए आप लोगों के साथ साथ और आप लोगों के अलावा शुक्र गुजार हूँ मैं गुजरात लिटरेचर फेस्टिवल के और्गनाइजर्स का भी जिन्होंने आप सबसे मुलाकात का मौका दिया तो अगर आप लोगों की अजाज़त हो तो हम शुरू करनी है जब रहाएद में को बदलो तो शुरुआत करें लुरुआत करें एक बच्ची मिट्टी से खेल रही है मिट्टी का बुद्ध मनमाफिक बना रही है उससे बत्या रही है तोड रही तराश रही है हवा में उडा रही है मिट्टी का साथ बच्ची नाच रही गा रही है बच्ची को समझाया जाता है मिट्टी से मत खेलो खेल नहीं है मिट्टी बच्ची को समझाया जाता है मिट्टी से मत खेलो खेल नहीं है मिट्टी बच्ची को मिट्टी से प्यार है बच्ची को थपड़ाया जाता है मिट्टी गंदा करतेगी हाथ पैर चेहरा बाल लग जाएंगे दाथ मिट्टी से दूर रहो बच्ची को मिट्टी से सच मुझ प्यार है धीरे धीरे बच्ची समझदार हो जाती है धीरे धीरे बच्ची समझदार हो जाती है मिट्टी को मिट्टी मानना कोई छोटा सबूत नहीं समझदारी का बच्ची समझदार है उसे मिट्टी से प्यार नहीं समझदार होकर कहां हो सकता है प्यार बच्ची समझदार है उसे मिट्टी से प्यार नहीं समझदार होकर कहां हो सकता है प्यार जैसा कि इस कहानी में बच्ची को मिट्टी से था जिसमें तुम बच्ची थी और मैं था मिट्टी बाहर से मदमस्त नशे की रोएदार प्याली है अंदर से खादी खाली है सत्रा साल की नासुख है लिए जोकी नजर से वजने कहरी जाने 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 लग है दो मिस्रे मिस्री के पानी की नदिया मर्जी से बलखाती है सुर्ख मोगरे से पल में अंगार अनल हो जाती है गुसैल नजर की खिड़की पर काजल का परदा काला है हाला की है ये खबर कोई ना भीतर जाने वाला है गुसैल नजर की खिड़की पर काजल का परदा काला है हाला की है ये खबर कोई ना भीतर जानकने वाला है एक सांकल नीम खामोशी की जजबात के तर पे डाली है अंदर से खाली खामोशी खुसरों की पहली सी उल्ची ये उम्र गुजारिश करती है हर वक्त मुझे समझाओ ना कुछ समझो भी हर वक्त मुझे सम्झाओ ना कुछ सम्झो भी हर वक्त मुझे सम्झाओ ना कुछ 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 मैं उसका हो भी चुका और उसे खबर भी नहीं मैं उसका हो भी चुका और उसे खबर भी नहीं इलाही इस खबर से बेखबर करे मुझको मैं उसका हो भी चुका और उसे खबर भी नहीं इलाही इस खबर से बेखबर करे मुझको मैं जी रहा हूँ किसी आस के धुंदलके में मैं जी रहा हूँ किसी आस के धुंदलके में मैं ला पता हूँ किसी नाजनी के हलके में तूट जाए ये मेरी बेहोशी मोड ऐसा भी ना आए कोई मैंने खोया है खुद को मुश्किल से या खुदा ढूना गाएगा खुद को मुश्किल से खुद को मुश्किल से लुद को मुश्किल को दिर ऑन्सके या खुदारुन राए गाए को अे हुआं च्ड़ा खुद को fantastic वो इस वहम मेजिये के नहीं किसी की वो मैं इस यकिन पे मरूँ। मैं सिरफ उसी का हूँ। उस वहम मेजिये के नहीं किसी की वो मैं इस यकीन पे मरूँ मैं जिर्फ उसी का हूँ वो अपने आप में सिम्टे जमीन हो जाए वो अपने आप में सिम्टे जमीन हो जाए वो अपने वहन से उठकर यकीन हो जाए मैं उसके हुसन पे लिखा दिवान हो जाऊं जहन की कैद से छूदूं वो आपने वहन से उठकर यकीन हो जाए मैं उसके हुसन पे लिखा दिवान हो जाओं जहन की कैद से छूटूं जहान हो जाओं मैं अपने आप को रखके ख्याल में उसके मैं अपने आप को रखके ख्याल में उसके ये भूल जाओं कभी खुद को रखिया था गए मैं अपने आप को रखके ख्याल में उसके मैं अपने आपको रखके ख्याल में उसके ये भूल जाओ करी खुद को रख दिया था करी खुद को रख दिया था करी वो अपने आपको रखके नसीब मेरे उमर भर फिकर ना करे अपनी वो अपने आपको रखके नसीब मेरे उमर भर फिकर ना करे अपनी वो अनकहा जो अभी खाहिशों में लिप्टा है उसे खराश तो आई है मगर मामूली वो अन कहा जो अभी खाहिशों में लिटा है उसे खराश तो आई है मगर मामूली वो अन सुना जो अभी उसके गायरों में नहीं उसी ने बात बढ़ाई है मगर मामूली वो अपने लहजे को अलफास से जुदा करते या मेरी सोच को परवास से जुदा करते जो हर उडान में उसकी तरफ भी जाती है मैं अपने जजबे को तर्तीब से जुदा कर लूँ या अपने आप को तहजीब से जुदा कर लूँ ये बात मेरी समझ में तो कम ही आती है ये खबर जूट भी हो सकती है ये खबर जूट भी हो सकती है मैं बना क्यों इसे सही मानू जो मेरा दिल गवाही देता है मेरा ख्याल है वही मानू हाँ मगर इस लम्हे खबर ये है मैं उसका हो भी चुचका और उसे खबर भी नहीं खबर भी नहीं रंग रात का उड़ा अचानक रंग रात का उड़ा अचानक चांद पे जाके बैठ कया रंग रात का उड़ा अचानक चान्द पे जाके बैठ गया खामोशी ने पहलु बतला बात आंख से परस गई रंग रात ताना चानक चान्द पे जाकर बैठ गया खामोशी ने पहलु बतला बात नओंख से परस गई सांस रोग रहें सारे देख रहे थे ये मन्ज़र बिरहा की चादर में लिपता वसल पतीरों जैसा था बिरहा की चादर में लिटा वसल फकीरों जैसा था ना कुछ पाने की खाहिश न डर खोने का फिर भी जाने क्या था जिसकी हवस बड़ी थी उड़ती गिर्ती छाती में तहजीर छुपा कर वो जितना कहने आई थी उतना कहना बड़ी थी लफ्स रास्ते में ही जाने कब हाथों से छूट गए जंकार होई ना गिर्ने की अब पलके ताली मार मार के नाच नहीं थी दांट बेवजह होंट के सल्वट काट रहे थे मैं पत्थर का वो शापित भुठ जो फिर इंसां हो सकता था मैं पत्थर का वो श्रापित भुठ जो फिर इंसां हो सकता था उसकी हां से दर की तह में दबे पड़े थे सभी जवाब बात का लहजा लेकर निकले तो फेम रंग रात का उरा चांद चांद पे जाकर बैठ गया खामोशी ने पहलों बदला फात आंख से बरस गए रात की काली चांद पे सोया है चम कीला चांद रात की काली चादर पे सोया है चम कीला चांद तेरे प्यार की ओस में फीगा थोड़ा थोड़ा कीला चांद राध के ताई चादर पे सोया है चमकीला चांद तेरे ध्यार की उसमें भीड़ा थोड़ा थोड़ा गीला चांद चमकीला चांद उसी शाम से मेरे सारे दूप गए दिन रातों में गयर की महदी ने जब टांका हाथ पे तेरे पीला चांद रोज गुला के छट पे उचको रेसा मारे के पावा रेसा रोज गुला के छट पे नूचोर से देखे वो हैरत है के आज में दुनिया में है सारी ना चांद रोज गुला के छट पे मुझको मीलों दूर से देखे वो हैरत है के आज भी दुनिया में है ऐसा धीला चांद जील गया है बदन जिया का कांटे जैसी बातों से उपर से है नाजुक नाजुक अंदर से पथरी ला जांद शाख से टूटे दो पत्तों को मौज की मर्जी पहने दो शाख से टूटे दो पत्तों को मौज की मर्जी पहने दो दुनिया दारी रहने दो हाथ मिले तो दो हाथों की चंद लकीरे मिलने दो हाथ से वक्त फिसल ने दो बिन पंखों का एक परिंदा दुनिया जिसको दिल कहती तेरी पाक हसी की आहट सुनकर ये उड़ जाता है बिन पंखों का एक परिंदा दुनिया जिसको दिल कहती तेरी पाक हसी की आहट सुनकर ये उड़ जाता है अब सीने की मुंडेरों से दर्द के सारे खेरों से दिल शायद खामोश झील है दिल शायद खामोश झील है जिसमें गिरती नरम वचारें तेरी रेशन बातों की लफसों की सौगातों की तू होटों की सलवट जैसा या हाथों की रेखासा देख के भी अंदेखासा कोशीदा है पाक महबत तेरे बिन है खाक महबत तेरी हसरत जंगल जितनी मेरी है एक शाख महबत शाख से तूटी दोपन तों को माज की अरजी बेहने दो बैठे बैठे क्या होगा अब उठके थोड़ा काम करें महबत बैठे क्या होगा उठके थोड़ा काम करें महबी का एक चांद बना कर दो हाथों के नाम करें रात का सुर्मा दिन का उजाला कैद है उसकी आंखों में रात का सुर्मा दिन का उजाला कैद है उसकी आंखों में उसके बिना अब सुभ है कैसी उसके बिना क्या शाम करें कहें तो जो अनोग है कहें रास वपा के रास ना रहते देखे सफाई क्यों हम अपनी खास मुखबत आम करें देखे सफाई क्यों हम अपनी खास मुखबत आम करें शायद यूही लिखी हुई है शोहरत अपनी किस्मत में दुनिया खाये कस्में अपनी घरवाले बदनाम करें शायद यूही लिखी हुई है शोहरत अपनी किस्मत में दुनिया खाये कस्में अपनी घरवाले बदनाम करें मसला ये है जैसे भी हो वो और मैं मिल जाएं चाहे ऐसा अल्ला कर ले इसा कर ले इसा कर ले राम करें अजिए को जो प्रवर्या कहते राज वफा के राज न रहते देले सफाई जो हम अपनी खास महाबत आम करें खाली सी एक शाम हमेशा रात और दिन के बीच खाली सी एक शाम हमेशा रात और दिन के बीच पास बुला लेती है मुझको हाथ को मेरे खीच खाली सी एक शाम हमेशा रात और दिन के बीच पास बिठा लेती है मुझको हाथ को मेरे खीच खामोशी के नरम गाल पे चुटकी लेकर पूछे मेरा नाम खामोशी के नरम गाल पे चुटकी ये करो धंचे मेरा नाम खाली सी एक शाम हूँ रंग सामला बदन गधीला उमर भी प्यार के कादिल है रंग सामला, बदन गठीला, उमर थी प्यार के कादिल है, रोज मुझे कर देती जिन्दा, रोज ही मेरी कादिल है रोज मुझे कर देती जिन्दा, रोज ही मेरी कादिल है, मिले बिना भी चैन न मुझको, ना मिलके आराम, थालिस एक शाम पूरी उन्जन तो है मफसद नही, मेरे खाबों इतना उसका कद नही, हमुशी है, मुझे बूल जाने को मजबूर हो, मैं तुम्हें यागाने को मजबूर हो, तुझे बूल जाने को मजबूर हो, मैं तुहें यागाने को मजबूर हो, याद लाई को मजबूर हूँ मजबूर हूँ तेरे खत में रहूंगा मैं आदाबसा तेरे खत में रहूंगा मैं आदाबसा तेरी आँखों में भटके हुए खाबसा मैं नख्षूंगा अपनी इज़त कभी मैं हूँ तुलसी की लिख़्ी किताबसा तेरे खत में रहूंगा मैं आदाबसा तेरी आँखों में भटके हुए खाबसा मैं नपूँगा अपनी इसद कभी मैं हूँ तलसी की लिखी किताब सा तुम जो समजो तो समजो के मधरूर हूँ मैं पुराने जमाने का दिस्तूर हूँ मैं चलू जिस तरफ यार लेकर चलू मैं चलू जिस तरब यार लेकर चलू जान दे कर चलू प्यार लेकर चलू दिल की कष्टी चले सिर्फ एहसास में आओ तुमको भी उस पार लेकर चलू मैं चलू जिस तरब प्यार लेकर चलू जान दे कर चलू यार लेकर चलू दिल की कश्थी चले सिर्फ एहसास में आवो तुम को भी उस पार लेकर चलूँ इस खड़ी ठक के बेशक हुआ जोर हूँ मैं पुराने जमाने का मैं तुम्हें आने को मजबूर हूँ मैं तुम्हें आने को मजबूर हूँ मेरी कारों से बंगलों से निस्पत नहीं क्या तभी तुमको मेरी जरूरत नहीं मेरी कारों से बंगलों से निस्पत नहीं क्या तभी तुमको मेरी जरूरत नहीं तुम जो मानो तो लादू में ये सब तुम्हें इनमें आराम है पर महपत नहीं मेरी कारों से बंगलों से निस्पत नहीं क्या तभी तुमको मेरी जरूरत नहीं तुम जो माँओं तो लादू में ये सब तुम्हें इन में आराम है पर महुपत नहीं मैं महुपत में छलता हुआ नूर हूँ मैं गुराने जमाने का दुश्त किस दर्द के बेल और भूटे हैं, जो दिल की रगों से पूटे हैं, किस दर्द के बेल और भूटे हैं, जो दिल की रगों से पूटे हैं, कोई जूट ही आकर कह देता, ये दर्द मेरे सब जूटे हैं, चैन परिंदा खर आएं, दुआ करो, दर्द परिंदा उड़ जाएं, दुआ करो, मेरी तडप मिटे, मेरा रोग कटे, इस जिस्म से लिप्टा इश्क हटे, तुम साब भावासी मिला करो, मेरे आसों सब देखे, कोई दिल की दराएं देखे रा, मेरे खामोशी के लबसी दो, ये बोले रा, ये चीखे रा, आखों के आसों सब देखे, कोई दिल की दराएं देखे रा, मेरी खामोशी के लबसी दो, ये बोले ना, ये चीखे रा, मेरी सोच के पंक कतर डालो, मेरे हुने पे इल्जाम घरो, मेरे गीत सभी के काम आए, कोई मेरा दिये काम करो, मेरे गीत सभी के काम आए, कोई मेरा दिये काम करो, कोई हवस रहे ना बहस रहे, कोई टीस रहे ना कसक रहे, तुम मुझ को खुद से रहा करो, मैं एक खबर अखबार की हूँ, मुझे बिना पढ़े ही रहने दो, कागस के टुकडे कर डालो, और गुमनामी में बहने दो, तुम मुझ को खुद पे पना करो, अश्कों की खेती सूखे अब, जखमों से रिष्टा तूटे अब, दिल तरसे ना दिल रोए ना, कोई सड़क पे भूखा सोए ना, कोई बंधे ना रीत रिवाजों में, दम खुदे ना तल्ख समाजों में, अश्कों की खेती सूखे अप जख्मों से रिष्टा तूटे अप दिल तरसे ना दिल रोए ना कोई सड़क पे भूखा सोए ना कोई बढ़े न रीत रिवाजों में दं घुटे न तम समाजों में मैं सारे जहां की फिकर करूं फिर अपना भी मैं से कर दो पिर अपना भी मैं सिक्र करूँ मैं तब तीरेत मरुस्थल की एक सर्द शाँ तू मता करो चैन परंदा खर आए दुआ करो चैन परंदा खर आए दुआ करो ऐसे ना देंखो जैसे पहले कभी देखा ही नहीं पहले कभी देखा ही नहीं ऐसे ना देखो जैसे पहले कभी देखा ही नहीं मंदिर की सीड़ी जैसा हूँ मंदिर नहीं मंदिर की सीड़ी जैसा हूँ मैं मंदिर का हिसा हूँ मंदिर नहीं पेड़ की चाया जैसा हूँ मैं पेड़ के साथ हूँ पेड़ नहीं तुम से मिलने की उमीद में मैं खुद से बिचड़ गया अब नहीं मिलूगा तुम दूर से आ रही शेहनाई की आवास मैं उन लोगों का गीत जो गीत नहीं सुछते हैं तुम दूर से आ रही शेहनाई की आवास मैं उन लोगों का गीत जो गीत नहीं सुनते पच्छड का पहला बत्ता रेगिस्तान में खोया पांसू या मैं गुजरा वक्त नहीं मिलूगा पेस्किना दिन जैसे तखरे कभी देखाई हैं खामोशी की जील हो तुम तनहाई में ढूबा रस्ता मैं खामोशी की जील हो तुम तनहाई में डूबा रस्ता मैं तुम अपनी जगह पर कायम हो मैं अपने रस्ते ठहता हूँ मुझे खुद को जिन्दा रखना है ताकि तुम तक पहुँचने का जरिया बन सको मुझे तुम से खुद नहीं कुछ नहीं चाहिए मुझे तुम से कुछ नहीं चाहिए ना बाबा ना हमदर्दी ना दिलासा न भरोसा ना अपना पन न अमीद न सपना न सहूलत मुखबत की तो बात ही चोड़ाए मुझे तुम से कुछ नहीं चाहिए ना बाहवा, ना हमदर्दी, ना दिलासा, ना भरोसा, ना अपना पन, ना उमीद, ना सपना, ना सहूलत, महबद की तो बात ही छोड़ो, बस ऐसे मत देखो. मुझको महसूस हो रहा है दोस्त, तुम्हारी आँखों से, तुम्हारी बातों से, तुम्हारे हरे कंदास से, तुम्हारी खामोशी की आवास से, तुम्हारे मिलने के तरीके से, बात करने के सलीके से, यू तकल्म सा रिखाने से, हलके से बंगोनाने से, जैसे आज तो कुछ मुझे से खखा है। कि खुदा के लिए दूर मत होना। है ख़बर लेकिन आम इंसा से हूर मत होना। तुमने जब भी मुझे सताया है। जब कभी भी रुलाया है। यानी चाहत के हर एक इंतहा में मेरे इश्क को बेदा पाया है। तुम खुद को हूर कहो तो कहो, मैं तुम्हें हूर नहीं कह सकता। तुम खुद को हूर कहो तो कहो, मैं तुम्हें हूर नहीं कह सकता। तुम उससे दूर रहो तो रहो, मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता। हूर खायश है, वस एक खयाल है, उसके पास कहां गुस्सा और मलाल है। हूरें सिर्फ सुनी सुनाई बातें हैं, उसके पास कहां तेरे जैसी आखें हैं। हूर अपनों को भूलना क्या जानें, तेरी तरह रूठना क्या जानें। एक तसबुर है हूर अब तु मानोगी, तुम हकीकत हो, खुद को जानोगी, मैं हकीकत से दूर नहीं रह सकता, बस तभी तुम्हें हूर नहीं कह सकता. ठक गया उड़ते उड़ते जाने किस तलाश में, रुख गया चलते चलते जाने किस की आज में, कोई सदा सुने, आवाज लगे, कुल गजर बजे, या शोर जगे, अब लौट भी आप, परवाज न कर, खुद को खुद से नाराज न कर. क्यों पहुच गया है महा भला, जहां उमर से लगदी तनहाई, क्यों पहुच गया है वहा भला, जहां उमर से लंबी तनहाई, जहां साइं साइं सांस की है, जहां सूने बंधी शेह नाई. मैं तेरी, मैं तेरी खादर, जिन आराओ, मिर होते ला तू छेले से, छेले से. आनू अतन के अपने घर अचा, आनू अतन मैं तेरी खादर, आनू अतन के अपने घर अचा, आनू अतन मैं तेरी राव्यों. ठख गया उरते उरते जाने के इस तलाश में रुख गया चलते चलते जाने के इसकी आस में गाउं की गलिया उज रही है कहा रहे तुम इतने दिल गाउं की गलिया उच रही है कहा रहे तुम इतने दिल कहा रहे तुम इतने दिल गाउं की गलिया उच रही है कहा रहे तुम इतने दिल निम्मो की तो शादी हो गई, हार गई थी दिन गिन गिन गाम की गलियां पूछ रही हैं, कहा रहे तुम इतने दिन निम्मो की तो शादी हो गई, हार गई थी दिन गिन बहुत देर तक्रस्ता देखा, गाम को खुद पे हस्ता देखा उसे यपी था लोटोगे तुम, तुम तो होगे शहर नहीं हो तूट गई फिर वो बेचाए, इंतजार में हावी हावी खुद से खुद ही गई वो छिन, कहां रहे तुम इतने एक मोड से मिला ठकल मैं, उसके पास रुका इक पल मैं पूछा, कैसे हो तुम भाई, कैसे इतने साल बिताई मोड बुढ़ा सा हुआ पड़ा था, लेकिन अब भी वही खड़ा था मुझको वो पहचान न पाया, मैंने अपना नाम बताया मोड खुशी से जूम उठा तब, बोला, पढ़ा है तेरे बारे में सब मोड खुशी से जूम उठा तब, बोला, पढ़ा है तेरे बारे में सब हो गए हो तुम बड़े आदमी, इंसा हो, यफ़ल हो मौसमी एक साल में एक ही फेरा गाम में भी तो घर है देगा निमों के बोना करती थी निमों के बोना करती थी जाने कैसे जली थी चली गई हो मम लेकिन मोड भी मुझसे बूझ रहा था कहां रहे तुम इतने दिन निमों काम की सड़क थी कच्ची जिसको मेरे बिन रोना था एक दिन पक्का होना था अच्छा हुआ के पक्की हो गई गाम में चलो तरक्की हो गई हाँ पर मेरी निमों खो गई काहरे तुम इतने दिन वो लड़की न जाने कहां हो गी वो लड़की न जाने कहां हो गी जिसकी आंखों में चाहत कमजधार था अपना दिल जिसका बेहत वफादार था आज फिर याद आई अचानक वही जिसको भूले नहीं मेरे चौधा बरस बात बनके जो निकली जुबां से कभी अश्क बनके कभी जो गई है बरस जहन के कावजों में जवां होगी वो लड़की रजाने कहाँ होगी वो लड़की रजाने कहाँ होगी जिसके दीदार की खाहिशों में गरक हो गए थे जवानी के सारे वरक अपने खर के मसाई में पूची हुई बात करती भी थी तो नजाकत भरी उस पे नजरें थी सारे शहर की मगर आंख अपनी थी उस पे हिपाज़त भरी अब यकी होगी याखी गुमाँ होगी वो लड़की नजाने कहा होगी वो लड़की नजाने कहा होगी खता थे अधूरे से लिखती थी जो जैसे चाहूं मैं वैसी ही दिखती थी जो खता था थमा के जो हाथों में कह देती थी खुद पूरा कर लेना मेरे दिल में है क्या तुमको मालूम है दिल की बातों से कागस को भर लेना बाते मेरी तुहारी जुआ होगी खाब थी वो मेरा खाब ही रह गई खाब थी वो मेरा खाब ही रह गई मेरे कमरे में बिखरी किताबों पर जो लिख देखी थी उन सारे ही नामों को जिनको लेके मैं उसको बुलाता था उस बगली पे जब द्यार आता जाने कि सज नभी का जहां होगी वो लड़की न जाने कहां होगी वो लड़की नजाने कहा होगी सब पूरा होकर खतम हुआ जो आधा है उस मेरा इश्क अधूरा होने पर ना नादिम ना शर्गंदा है ना दोस्ती ना दुश्मनी मेरा काम तो है रौश्नी मेरा आस्ते का चराख हूँ ना दोस्ती ना दुश्मनी मेरा काम तो है रौश्नी मेरा आस्ते का चराख हूँ कहो सर्दिरी हवाओं से, न चलें ठुमक अदाओं से, कभी फिर करूँगा मुहपतें, अभी सामने हैं सुल्मतें, ये अंधेरा पहले नोच लूँ, कोई चाल अगली सोच लूँ मैं गुम हूँ अपने खयाल में, ये जान लो कि इसलम है, मैं दिल नहीं दिमाब हूँ वे देने, मेह देने, दिमाज हुू। मेरास्ते का चिराव, मेरा काम तो है राश्नी, ना दोस्ती, ना दुष्मती मैं बचा लूँगा तुम्हें, मैं बचा लूँगा तुम्हें, अपनी बहशत से, अपनी सच्चाई की तरह, मैं बचा लूँगा तुम्हें, अपनी बहशत से, अपनी सच्चाई की तरह, अपनी आदत से, अपनी अच्चाई की तरह, हर एक धूप से, अपनी परच्चाई की तरह, तुम अपने आप में तक्सीम हुई जाती हो, मौजूदा दौर की तालीम हुई जाती हो, तुम्हारा नाम है कच्चनार की एक टहनी मगर क्यों खौप से तुम नीम हुई जाती हो तुम्हारे रंग बदलते हैं आसमा की तरहा तारीख जैसी तरी बात बदल जाती है किसी को यूं तो कोई फर्क नहीं पड़ता हां मगर मेरी काइनात बदलते हैं तुम्हारे रंग बदलते हैं आसमा की तरहा तारीख जैसी तेरी बात बदल जाती है किसी को यूं तो कोई पर्क नहीं पड़ता हां मगर मेरी काइनात बदल जाती है मैं जो रहता हूँ तेरे अंदिखे से दाइरों में मैं एक किताब सही लफ्स या हरब ही सही मैं तरे लाख गुनागारों की तरफ ही सही मेरा वजूद तुम ही में दिखाई देता है मेरा ख्याल तुम ही में सुनाई देता है जमाना बोलता है जिसको मेरी तनहाई तुम्हारी याद के कारण वो बस्म होती है जमाना बोलता है जिसको मेरी तनहाई तुम्हारी याद के कारण वो बस्म होती है मैं गम के फूल चुनके रखता हूँ तुम्हारा साथ मिले तुही नजम हुपी जमारा बोलता है जिसको मेरी तनखाई तुम्हारी आद के कारंदो बस होती है मैं गम के फूल मैं गम के फूल चुनके रखता हूँ तुम्हारा साथ मिले तो ही नजम होती है तुम्ही तो हो जिसे रोज लिखता रहता हूँ तुम्ही तो हो जिसे रोज लिखता रहता हूँ तुम्हें बचा लूँ ना मैं अपनी चान के सदके चलंके टिक़ीत बनाए टिक़ीत बनाए उसके बाद विदा हो जाए चलंके टिक़ीत बनाए टिक़ीत बनाए उसके बाद विदा हो जाए वो घीत हो गाम की लड़की का चुपचा बदलती धर्ती का जो सुमर के रहना चाहती है वो घीत हो गाम की लड़की का चुपचा बदलती धर्ती का जो सुमर के रहना चाहती है वो घीत हो आंसी खुशियों का जो होकर भी इस दुनिया में जाने क्यों नजर नहीं आती सुन्दर दिखने की चाहत में बेवजह खरच हो जाने की जाने क्यों भावस नहीं जाती है चल के आवे इसी बनाए इसी बनाए उसके अगा बिदा आजाए रोजाना सब के साथ है जो वो साया है या उल्जन है या तल्ख तनावों की हल्चल वर्ज के बूज में दब दब के कितने रिष्टे मर जाते हैं सोचेंगे वक्त मिला जो कल वो गीत वो छोटे बच्चे का जिसे दुनियादारी चांटों से घर पे सिखलाई जाती है वो गीत वो छोटे बच्चे का जिसे दुनियादारी चांटों से घर पे सिखलाई जाती है वो गीत तुम्हारा अपना हो, अब जान दी लोग क्या कहके ही हर बात बताई जाती है. विदा हो जाने फिर सोचेंगे तू था क्या और मैं था क्या, फिर सोचेंगे तू था क्या और मैं था क्या, इस लम्हें पे सिर्फ जुदाई लिखते हैं. झाल बात बात बता हैं. यह पार हां आप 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 दो कर दो कि आप आंप आप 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 आर आप वारी ओनेंस इतनी आसानी से छोड़े ही नहीं हरे कोने से आवाजी आई है हरे कोने से दाग मिली है आपका तुछ है नाम ही इरिशादे और मैं यहीं पे बैठी लिती फोड़े वात I think जो पिछला हम सबसे एंड में इंसान कड़ा था जो तेन भी नहीं पारा था वो भी I think 2 गंटे उपर होके खड़ा हुआ है इतना जबर्दस्त इतनी शांदार शांदे आज़े आज़े बहुत शुक्रिया दोस्तों बहुत बहुत ही मश्बूर हूं इस महपत के लिए इस प्यार के लिए दिल हमारा भी नहीं चाह रहा है सच पूछिया आप जैसी ओर्डियंस कभी कभी मिठी है एक दी महपत से इती दिसमित में नहीं होती है आम खुश किसमित है चलते चलते मैं आपको दो-ती शेर ऐसे ही सुना देता है पहले तो दिल में बस गया इमान की तरह अब बात भी करता है तो इहसान की तरह पहले तो दिल में बस गया इमान की तरह अब बात भी करता है तो इहसान की करह मैं जिसको मानता हूँ कई साल से खुदा मैं जिसको मानता हूँ कई साल से खुदा यह स्वारा प्रषवाई से डरता है वर इंसान की तरहा है आपके जैसे ही लग्जू में बभ शिकायत करेकी कि हमें ज्यादा महुका नहीं मिला है कैसा हुदा हैं तु खिस लाव का है मैं भी जिद्से करें भी जो होग दो है आज का गुग्राम यही तें घदम कहते हैं आप सबने बहुत ही सहकार दिया है आजे अलग-अलग मैं युमा तमारे थोड़ु चलग-चलानों थे उचे बट यूपीर वन्दफल ओडिंस थैक यू सो मुच तो प्लीज गिव एर अनफ अप्लॉट यूलग मीशना वे यूपीर प्लीज को अबढ़ श्यूपीर थोड़ु ऑप्लीज चलाप्चाल को जी विवादर में गुचिता है बहुत बहुत शिर्मिनना हो इन दोनों के खाँने और आपके सामने बहुत ज़्यादा ही है। खुटली मारी चे आपड़ी बैश्रमा कहिए तो एवाद आने पड़ लेता हुज़ा, तक ये सो मुझ